As Dr. Gagan already gave you quite a sufficient idea about today's event and the persona of Dr. Biswarup Chaudhary, who is an internationally renowned dermatologist professional, if not wrong, physician. As all of you know, that maybe a month or half a month, 1.5 months ago, with the efforts of, with the initiation of again Dr. Anu Bhagwaj, we got a lecture organized of Dr. Avdesh Bhatt. All of the faculty, pioneer students, they witnessed that lecture. And we enjoyed that lecture very much. It was very motivational and quite a new thoughts were provoked and we were very much motivated. After that, we continued on the same line. We followed the same line and continuing the same, me and Dr. Gagan, we visited their institution, HIMSS, at Dera Bassi near Chandigarh. Whole of the physicians over there, not less than 15, they were BMS doctors. If I'm not wrong, few nutritionists and one or two naturopathic doctors. And setup was very simple but very busy, very grand. 70 beds, ward type, private type, super deluxe type, completely occupied, jam packed. And patients from all over the world we have seen. From Nepal, from UK. From Pakistan, from all the personally, we got the opportunity to interact with the patients. Most of the patients, they were from CKDS, Dr. Gagan, chronic kidney disease. Most of the patients, they were there, more than 80% patients, they were suffering from chronic kidney disease. And we had a detailed discussion, interview with the patients. And I was very happy and satisfied to see the results from the patients. Their incidence of dialysis was much decreased, the frequency of dialysis was much decreased, and the quality of life of the patients were tremendously good. I mean to say they were doing very good without dialysis. Dialogue, and I hope now this is going to take the shape of a liaison, if I'm not wrong. Right? And even when Dr. Avdesh Bhatt visited here, I welcome them open heartedly that our 100-bedded hospital is all set already. And what we need number of patients without much of the commercial interest. So that objective is very simple. Our students, they should get the maximum clinical material, confidence, and exposure. Right? And I hope and I wish to and pray to the God that with Dr. Biswarup Chaudhary over here, with a very noble presence and a global approach, we'll be able to go together in a good direction, and with the blessings of God, we will be able to initiate this liaisoning of HIMSS over there in our college. And as far as the introduction of Dr. Biswarup Chaudhary, Dr. Gagan already told you,
But apart from this, what I would like to add, with which I am very much happy and fascinated, that Dr. Biswarupa Chaudhary is non-commercial type of person. He is not into the money. His approach is very pious, and I have seen and I had felt that he believes into the charity and he believes into the wellness and the benefit of the patient, not much after the money. This is also for sure that money makes the mayor go. Even if you are doing the charity for doing the charity, for doing the maximum benefit of the patients, to run a show, you need some sort of money, some amount of money. And for the same, I personally thank to Dr. Anoop, who is my student, a very dear student, that it could become possible because of our continuous efforts and support. And on the behalf of all my faculty, Yale College Medical Committee, my colleagues, my students, I welcome Dr. Biswarupa Chaudhary and the whole of the team. Thank you very much. Sorry, फिर से आ गया आपके सामने बिना बुलाए. और जैसे डॉक्टर विश्वरूप चौधरी जी का लेक्चर था, सब इससे पहले मैं आगे बताऊँ तो एक बात जो अनु के बारे में क्वालिफिकेशन उसने नहीं बताई, मैं शेयर करना चाहता हूँ कि इसने बी एम एस करने के लगभग 7-8 साल बाद या 10 साल बाद फिर हमारे पास आके पढ़ाई करी, एक महीने का पंचकर्मा कोर्स भी किया, तो जिसके बाद इसकी लाइफ बदल गई. तो अब मैं बाकी सारे बच्चों को, फाइनल ईयर स्टूडेंट्स को, इंटर्निस्ट को बताना चाह रहा हूँ, कोविड चला गया है, अब जल्दी ही वो पंचकर्मा का कोर्स जो हमने पहले 27 कोर्स कराए हैं, अब 28वां कोर्स हम शुरू करेंगे. इंटर्निस्ट या जो भी कोई बच्चे जो हैं वो करना चाहेंगे वो कर सकते हैं. एक तो ये बात, दो बातें मैं और कहूँगा. एक तो डॉक्टर विश्वरूप चौधरी जी ने एक बात कही कि सबसे बड़ी जो बात, जब हम इस तरह का कोई काम करते हैं, आयुर्वेद में करते हैं या किसी भी तरीके से करते हैं, तो हमें एक सिस्टमेटिक अपोजिशन का सामना करना पड़ता है. वो मॉडर्न सिस्टम, मॉडर्न डॉक्टर्स, एक लॉबी. तो ये एक लॉबी जो इस चीज़ का को अपोज करना एक अपना धर्म समझती है, वो इनके सामने भी वो जो दिक्कतें हैं वो दरकिनार आती हैं. बहुत तरह का मीडिया प्रोपेगेंडा भी होता है कि ये ऐसे है, ये वैसे है. खैर एनीवे, सर्वाइवल ऑफ फिटेस्ट और कि असूल के ऊपर, और जो चीज़ों रिजल्ट्स देती हैं, जो ठीक करती हैं, और उनको ख़त्म नहीं किया जा सकता, जैसे आयुर्वेद को भी ख़त्म नहीं किया जा सका डिस्पाइट ऑल द ऑपरेशन एंड सप्रेशन बाय द ब्रिटिशर्स एंड अदर सिस्टम्स. एक तो ये बात. दूसरी बात इन्होंने अपने लेक्चर में कही कि जब तक है जहाँ तब तक, जब तक हम लाइव हैं, हमारी बॉडी है, वो रीजनरेशन का एक प्रोसेस जारी रखती है. इन्होंने कहा कि किडनीज में या जो पैनक्रियाज में जो डेड सेल्स हैं वो रीजनरेट नहीं हो सकते. ये जो एक प्रिंसिपल है कि वंस देर इज़ ए डीजनरेशन देर नेवर एवर कैन बी रीजनरेशन, दिस इज़ ए मॉडर्न प्रिंसिपल. हम, आप, नॉट ओनली मी बट ऑल ऑफ यू आयुर्वेदिक फर्टिलिटी sees this miracle on daily basis that we cure the patient suffering from stroke, CVA. तो ये एक प्रूफ है, क्योंकि मॉडर्न मेडिसिन ये मानती है कि वंस नर्वस टिश्यू इज डीजनरेटेड इट कैन नेवर बी रीजनरेटेड. बट हम इसको डेली बेसिस के ऊपर पंचकर्मा करके वस्ती लगा के देखते हैं कि स्ट्रोक के पेशेंट जिनको ग्रॉस न्यूरोलॉजिकल डेफिसिट होता है, वो हमारे छोटे से आयुर्वेद कॉलेज के पंचकर्मा के सेटअप में भी आप सबने देखा होगा, पेशेंट ठीक होते हैं, ठीक होकर जाते हैं. तो दिस इज ए मोटिवेशन, दिस इज देयर प्रिंसिपल, वंस ए डीजनरेशन नेवर ए रीजनरेशन, दिस इज नॉट अवर प्रिंसिपल. दूसरी एक बड़ी प्रॉब्लम जो हमें आती है, हम सबको आती है, कि जब हमारे पास पेशेंट आता है कोई भी, CKD का आ गया, स्ट्रोक का आ गया, अल्सरेटिव कोलाइटिस का आ गया, IBD का आ गया, IBS का आ गया, या इवन सोरियसिस का आ गया, बहुत सारे इस क्रॉनिक एक्जिमा का आ गया, तो वो जो पेशेंट जब मॉडर्न सिस्टम से ट्रीटमेंट करा के हमारे पास आता है, तो उसके माइंड में एक चीज़ पक्की फिक्स कर दी जाती है कि तुम्हारा इलाज नहीं है, तुम्हें इसके साथ ही रहना है, चाहे तो स्टीरॉइड्स खाओ, चाहे इम्यूनोसप्रेसेंट्स खाओ, चाहे कुछ भी करो. तो वो हमारे सामने एक बहुत बड़ी एक चैलेंज होता है आयुर्वेदिक डॉक्टर्स के पास या
जो कन्वेंशनल सिस्टम से अलग हटके, मैं एलोपैथिक सिस्टम को कन्वेंशनल सिस्टम कहता हूँ आजकल, हम कन्वेंशनल नहीं है, दे आर कन्वेंशनल, हम ट्रेडिशनल जरूर है बट वी आर नॉट कन्वेंशनल। तो हमारे सिस्टम में हमें, मेरे पास अल्सरेटिव क्लाइटिस के पेशेंट आते हैं, तो उनको उनके दिमाग में ये फिट किया होता है कि नहीं ठीक होना, तो सबसे पहले तो हमें उस चीज़ को रिवर्स करना पड़ता है, उसको साइकोलॉजिकली साइकोथेरेपी करनी पड़ती है कि नहीं तो ठीक होगा। क्योंकि जब तक पेशेंट का माइंड इस चीज़ को उसने एक्सेप्ट किया हुआ है ना कि मैं ठीक नहीं होऊंगा, मेरा टेम्पररी ट्रीटमेंट होगा, तो आप कुछ भी ट्रीटमेंट कर लें, कुछ भी उसको इम्यूनिटी उसकी बढ़ा दें, कुछ भी रसायन कर लें, वो ठीक नहीं होगा। क्योंकि उससे सेल्फ मैसेजिंग उसके ब्रेन की जो जा रही है इम्यून सिस्टम को, वो उसको ठीक नहीं होने देती। एक तो ये बात। दूसरी बात जो इस सारे सिस्टम को सपोर्ट करती है, आप मैंने शायद पहले भी बच्चों को ये बताया होगा, फैकल्टी ने भी ये बात सुनी होगी कि आयुर्वेद में जो है सप्त धातुएं हैं और सप्त ही दूष्य हैं। धातुएं और दूष्य सेम है ना, जो धातुएं दूषित हो जाती है वो दूष्य हैं, लेकिन मधुमेह के मामले में, प्रमेह के मामले में, ये सीकेडी जो है, आप सबको ये मानते हो कि प्रमेह में इसका अंतर्भाव होता कि नहीं होता? ये जो क्रॉनिक किडनी डिजीज है, ये इसको अगर हम आयुर्वेद में इसको इसके समकक्ष कुछ चीज रख सकते हैं तो प्रभूत आविल मूत्रता। प्रमेह इज प्रभूत आविल मूत्रता, जिसमें हम यूरिन में कुछ भी टर्बिड और एक्स्ट्रा पास करते हैं। मधुमेह में इट इज लाइक हनी, मिलाइटस इज हनी, सो डायबिटीज इज साइफनिंग। डायबिटीज का लिटिल मीनिंग जो है साइफनिंग, दैट वी टेक समथिंग एक्स्ट्रा लाइक साइफन प्रोसेस, लाइक हैंडपम्प प्रोसेस आउट फ्रॉम द बॉडी, एंड विच इज लाइक हनी, दैट इज डायबिटीज मिलाइटस। एंड प्रमेह इज प्रभूत आविल मूत्रता, एंड मधुमेह इज प्रभूत मधु सदृश प्रभूत आविल मूत्रता। तो लेकिन प्रमेह और मधुमेह में जो दूष्य है, सरप्राइजिंग टू ऑल, वो इन सब दूष्यों के अलावा एक और भी दूष्य है। क्या है वो कौन बताएगा? सप्त धातु और जो दूष्य है, रस रक्त मांस में अस्थि मज्जा शुक्र, ये दूष्य बनते हैं कि नहीं बनते? क्या स्वेद? स्वेद एक ऐसा दूष्य है जिसको सिर्फ और सिर्फ मधुमेह या प्रमेह में दूष्य माना गया है। तो वो इस सभी चीज को सपोर्ट करता है कि कुछ कंडीशन, ये इस चीज को समझने में मेरे को बहुत साल लग गए, इसकी स्वेद दूष्य कैसे, ये मेरे को समझ लगा फिनलैंड में जाके। फिनलैंड में क्या करते हैं, जैसे उन्होंने बताया कि ये मॉडर्न सिविलाइजेशन से फर्मेंटेशन आई है, ये टब बात वो करते थे, और हमारी वहाँ अपने मोहनजोदड़ो में भी ये इसके मिले हैं रिमेन्स। तो फिनलैंड में क्या, स्कैंडिनेविया में क्या, हमेशा ठंड रहती है, हमेशा सब जीरो टेम्परेचर रहता है, वहाँ गर्मी नहीं होती। क्योंकि कोई भी तरीका नहीं है कि आप, सिर्फ दो तरीके आपको पसीना आए स्कैंडिनेविया में, दो तरीके आपको पसीना आए, या तो आप आइस हॉकी खेलो, आपको पता आइस हॉकी वहाँ स्कैंडिनेविया में खेली जाती है, क्योंकि वहाँ ग्राउंड ही नहीं है, आपको खेलना तो उसके ऊपर ही खेलना पड़ेगा, वो सबसे कॉस्टली स्पोर्ट है, सबसे महंगी, उसको आइस हॉकी खेलते हैं पसीना लाने के लिए। दूसरा वो क्या करते हैं, सोना, सोना पूरे स्कैंडिनेविया में, अगर आपको सबसे गरीब कोई घर है ना, सबसे गरीब घर कौन से होते हैं, जो बड़ी रिच गवर्नमेंट्स हैं वहाँ की, स्कैंडिनेविया की जो गवर्नमेंट्स हैं वो रिचेस्ट है, और वहाँ पर जो डोल है या सोशल सिक्योरिटी है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा है, स्वीडन, कैनेडा, स्वीडन, फिनलैंड, इन सारे कंट्रीज में। और वहाँ हर एक गरीब जो सरकारी घर देती है ना, सरकार जो गरीबों को रहने के लिए घर देती है, उसमें भी सोना फिटेड होता है। तो आई वॉज सरप्राइज टू सी वाई सोना इन दीज पुअर हाउसेज, बिकॉज गवर्नमेंट को ये पता है कि हेल्दी रहने के लिए पसीना लाना कितना ज़रूरी है। तो तब जाके वहाँ मैंने देखा जितने भी इंडियंस हैं, सभी के सभी इंडियंस डायबिटिक है, क्योंकि इंडियंस दे आर पार्ट ऑफ रैट रेस, वो पैसे कमाने में लगे हैं ज़्यादा से ज़्यादा, ना तो उनके पास खेलने का समय, ना उनके पास घर में सोना लगेगा सोना में बैठने का समय, तो सारे डायबिटिक हैं। एक भी बंदा मेरे को नहीं मिला जो इंडियन है और डायबिटिक नहीं। गोरे जो हैं वो एक्टिविटी करते हैं, खेलते हैं, सोना लेते हैं। सो दिस अगेन सपोर्ट्स दिस कंसेप्ट कि पसीना और स्वेद भी एक मॉडलिटी है। स्वेदनम, ये तो पंचकर्म का एक हमारा एक इम्पॉर्टेंट प्रिलिमिनरी प्रोसीजर है, इसके बिना हमारा
कोई भी पंचकर्मा का प्रोसीजर जो है वो अभ्यंतर स्नेहन के बिना हो सकता है, स्वेदन के बिना नहीं हो सकता, ठीक है। तो इन्हीं सब बातों से जो है मेरे जो कुछ मन में बातें आई, मैं जो बताना चाहता था कि हमें सबसे पहले अपना माइंडसेट चेंज करना है। माइंडसेट सिर्फ एक बात, इस चीज़ को हमने अपने माइंड से निकालना है कि रीजनरेशन कैन बी कन्वर्टेड, डीजनरेशन कैन बी कन्वर्टेड टू रीजनरेशन। जब तक ये चीज हमारे मन में रहेगी ना, विच इज़ नॉट अवर प्रिंसिपल, विच इज द एलोपैथिक प्रिंसिपल दैट डीजनरेशन कैन नॉट बी कन्वर्टेड टू रीजनरेशन, तब तक हम ठीक नहीं कर सकते। हम आयुर्वेद में इस चीज़ को डेली बेसिस पे देखते हैं, नॉट ओनली फॉर वन ऑर्गन, नॉट ओनली फॉर वन सिस्टम, बट ऑलमोस्ट फॉर एवरी सिस्टम, राइट। थैंक यू वेरी मच।